हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल यूपी एग्ज़ाम क्रिजर में। दोस्तों, एक बहुत ही बड़ी आज अपडेट आई है। जो यूपी ट्रिपल एससी की वैकेंसी निकली थी 2016 में जूनियर असिस्टेंट की, कनिष्ठ सहायक की, तो उसका टाइपिंग टेस्ट अभी तक नहीं हुआ था। तो टाइपिंग टेस्ट की डेट आ चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये विज्ञप्ति 22 दिसंबर 2020 की है। यूपी ट्रिपल एससी द्वारा ये विज्ञप्ति जारी की गई है। और यहाँ पर आप देखिए कि जो ये पद थे, जो वैकेंसी थी, 536 पदों पर ये वैकेंसी निकली हुई थी। अब चलिए देखते हैं पूरी ये जो विज्ञापन है कि कब इसका टाइपिंग टेस्ट कराया जाएगा। तो आयोग के विज्ञापन संख्या 26, परीक्षा 2016, सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक प्रतियोगात्मक परीक्षा 2016 के अंतर्गत विज्ञापित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक के कुल रिक्त 536 पदों पर चयन हेतु संपन्न लिखित परीक्षा के उपरांत द्वितीय चरण की टंकण परीक्षा हेतु पाए गए 4,262 अभ्यर्थियों की हिंदी एवं अंग्रेजी टंकण परीक्षा अपरिहार्य कारणों से स्थगित किए जाने के संबंधी आयोग को सूचना संख्या ये दी गई है। यहाँ पे परीक्षा 2016 दिनांक 16/3/2020 का संदर्भ ग्रहण करें। तो देखिए 16/3/2020 को इसकी जो टाइपिंग टेस्ट की डेट आई थी वो किसी कारण से कैंसिल हो गई थी। तो अब ये कब कराई जाएगी, तो यहाँ पर आप देखिए कि हिंदी टंकण एवं अंग्रेजी टंकण हेतु अहर पाए गए समस्त 4,264 अभ्यर्थियों को एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि संबंधित अभ्यर्थियों की उक्त परीक्षा दिनांक 13/1/2021 से दिनांक 23/1/2021 तक आयोजित कराई जाएगी। तो देखिए 13 जनवरी से लेकर के आपकी 23 जनवरी 2021 तक इस परीक्षा को आयोजित कराया जाएगा। और कुल कितने अभ्यर्थियों को इसमें बुलाया गया है, तो 4,264 अभ्यर्थियों को बुलाया गया है। और एक बात आपको और बता दें कि टाइपिंग टेस्ट होने के बाद आपका 1 या 2 महीने बाद इंटरव्यू कराया जाएगा। और इंटरव्यू के लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से हमने जूनियर असिस्टेंट बैकलॉग की जो वैकेंसी निकली हुई थी उसके लिए लगातार इंटरव्यू की तैयारी करवाई थी, और उसके बाद स्टेनोग्राफर की जो वैकेंसी थी उसके लिए भी लगातार हमने इंटरव्यू की तैयारी करवाई थी। तो उसी तरह से आप लोगों की भी इंटरव्यू की तैयारी करवाई जाएगी और लगातार आपको उससे रिलेटेड वीडियोस दिए जाएंगे, और किस तरह से इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उसके वीडियोस भी आपको दिए जाएंगे। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि कोई भी इंटरव्यू से रिलेटेड वीडियोस हम अपलोड करें तो वो आपको प्राप्त हो सके। ठीक है फ्रेंड्स, अब आपको इसे डाउनलोड कहाँ से करना है ये हम आपको बता दे रहे हैं। इस विज्ञप्ति को या तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, और टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आप इसे यूपी ट्रिपल एस सी की ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट से आपको कैसे डाउनलोड करना है तो देखिए हम अभी आपको बता दे रहे हैं। सबसे पहले आपको किसी भी ब्राउज़र पर जाना है, और उसके बाद आपको टाइप करना है UP SSC.gov.in। जैसे ही आप इसे टाइप करेंगे तो इस तरह से ये वेबसाइट जो है यूपी ट्रिपल एस सी की वो ओपन हो जाएगी। फिर आप यहाँ नीचे की ओर आएंगे, और यहाँ पर आप लिखा देखेंगे, यहाँ पर नोटिस बोर्ड, और नोटिस बोर्ड में दूसरे नंबर पर ये लिखा है कि आयोग के विज्ञापन संख्या 26, परीक्षा 2016, सम्मिलित कनिष्ठ सहायक व कनिष्ठ लिपिक। इस पर आपको क्लिक करना है, और क्लिक करने के बाद इस तरह से ये यहाँ पर लिख जाएगा डाउनलोड फाइल अगेन। देखिए मैं एक बार इसे डाउनलोड कर चुका हूँ, इसलिए लिखा हुआ है डाउनलोड फाइल अगेन। आपको यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करना है। जैसे ही हम डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो ये इस तरह से डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो इस तरह से आप इसे विज्ञप्ति को डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और इसे शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि और भी जो अभ्यर्थी हैं उन्हें पता चल सके कि इस चैनल के माध्यम से इंटरव्यू की तैयारी कराई जाती है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।